नमस्कार। आज हम उन लोगों के लिए वीडियो बता रहे हैं जिनको सांस लेने में बहुत तकलीफ़ होती है। ज़रा सा भी काम करते हैं या सीढ़ियों में चढ़ते हैं तो एकदम से सांस फूल जाती है। तो उनको हम ऐसी 5 प्राणायाम बताते हैं जिनके थ्रू वो अपने लंग्स को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। आइए 5 एक्सरसाइज हम इस वीडियो में बताएंगे और नेक्स्ट वीडियो में 5 और बताएंगे। तो आप इन एक्सरसाइज को करेंगे और होपफुली कि आप जल्दी से स्ट्रॉन्ग और हेल्दी हो जाएंगे। लेट्स स्टार्ट। तो हमारी जो पहला प्राणायाम है, पहली एक्सरसाइज किस तरह से करेंगे। आप नॉर्मली ऐसे बैठ जाएंगे, आराम से किसी भी कंफर्टेबल पोज में बैठ जाइए। चाहे तो आप अपने चेयर पे बैठ सकते हैं, चाहे तो आप नीचे बैठ जाइए, और इसको आप बैठ के भी कर सकते हैं और लेट के भी कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि बैठ के करें तो ज़्यादा आपको इफ़ेक्टिव रहेगी। तो किस तरह से करना है, आप गहरी सांस लीजिएगा और 2 सेकंड तक काउंट कीजिएगा। इस तरह से आपको सांस लेना है और फिर अपने मुंह को, जैसे सीटी के लिए आप अपने मुंह को करते ना, सीटी बजाने के लिए, उस तरह से आपको ऐसे मुंह खोल ऐसे करना है, छोड़ देना। फिर सांस लीजिए, इस एक्सरसाइज को आप कम से कम 20 बार कीजिए। अब हम दूसरी एक्सरसाइज में क्या करेंगे, आराम से नीचे लेट जाएंगे। अपने डायाफ्राम, जो आपका स्टमक होता है, उसको किस तरह से करना है, आप आराम से लेट जाइए। आप इस तरह से सीधे लेटेंगे और एक हाथ को अपने चेस्ट के पास रखिए और एक हाथ को अपने यहाँ पर रखेंगे। अब आप फील कीजिए, सांस लेना है। सांस लेंगे तो पेट को थोड़ा नीचे की तरफ को पुश दबाना है, नीचे की तरफ दबाएंगे और फिर छोड़ दीजिए। फिर सांस लीजिए और छोड़िए। सांस लीजिए, लंग्स को खोलिए, छोड़िए। सांस लीजिए, छोड़िए। इस एक्सरसाइज को भी आपने कम से कम 20 या 25 बार करना है। अब हमारी तीसरी एक्सरसाइज क्या होगी, सिंपल है। आपको सांस लेना है, 2 सेकंड के लिए होल्ड करना है, सांस छोड़ना है और फिर छोड़ते हुए भी 2 सेकंड के लिए छोड़ना है। ठीक है, किस तरह से, सांस लीजिए, 2 सेकंड काउंट करना है, छोड़ते हुए 2 सेकंड काउंट करना है। समझ में आ गया। फिर से सांस लेंगे, छोड़ेंगे, 2 सेकंड, 2 सेकंड सांस लेना है, 2 सेकंड सांस छोड़ना है, 2 सेकंड सांस लेना है और 2 सेकंड सांस छोड़ना है। अब हमारी 4th एक्सरसाइज है सिंहासन वाली। ये थोड़ी सी वैसे तो डिफ़िकल्ट नहीं है, तो किस तरह से करेंगे, आपको चाहिए बिल्कुल रिलैक्स होकर। अब सांस लीजिए, आंखें खोलेंगे इस तरह से, छोड़ेंगे, अपनी जीभ को नीचे की तरफ जितना स्ट्रेच, अपनी जीभ को अपने चिन के पास लाने की कोशिश कीजिए। स्ट्रेच करना है नीचे को। सांस लेंगे, आंखें बड़ी कीजिए, देखिए सांस लेना है, आंखें भी खोलनी है और छोड़िए। इस तरह से आप 20-25 बार ये भी कीजिए। शुरुआत में थोड़ा कम कर सकते हैं, कोशिश कीजिए आंखें भी बड़ी बड़ी करें और जीभ को अपने चिन की तरफ लेके आएंगे। अब हमारी 5वीं एक्सरसाइज है। इसमें आपको क्या करना है, सांस 2 सेकंड के लिए लेना है, 2 सेकंड के लिए होल्ड करना है और 2 सेकंड के लिए छोड़ना है। ठीक है, सपोज काउंट कीजिए, ठीक है, 2 1 2 खींचेंगे, रोकेंगे, 1 2 छोड़ेंगे, 1 2। थैंक यू।